हेलो चिकू। अरे आज क्या खेल रहे हो? अपने खिलौनों से खेल रहे हो? हाँ। अरे वाह, मेरे पास भी एक खिलौना है। हाँ। आप देखना चाहोगे क्या है? हाँ। ये नया खिलौना है, डांसिंग डॉग। देखो, और प्यारे दोस्तों को भी तो दिखाओ ये कैसे है, कैसे दिखता है, कैसे काम करता है, कैसे डांस करता है। इसमें बैटरी नहीं है। आप दिखाओ। ये तो बहुत प्यारा है। इसमें कान से देखो, इसमें बेबी भी है। बेबी भी है। वाह, ये तो डक बहुत ही प्यारी दिख रही है। आप इसे चलाओ, ऑन करो। नहीं चल रहा है, इसे बैटरी नहीं है। इसमें बैटरी लगेगी। बैटरी देता हूँ ना, देखो कितनी बैटरी लगेगी। स्क्रू ड्राइवर और बैटरी आप उसमें लगा के दिखाओ। खुल गया चिकू? हाँ दिखा दो। देखो कितनी बैटरी लगेगी। तार 1 1 2 3 बैटरी लगेगी। फटाफट लगाते हैं ना। ये आपने गलत लगाया है। ऐसे ढक्कन लगा दो बेटा। एंजॉय करते हैं डक डांस का। चलो हो गया। चलो लाओ उसको भी इधर डांस करा के देखते हैं। ऑन कर दो। कहाँ से ऑन होता है? यहाँ पीछे से। वाह, ये तो लाइट भी चल रहा है चिकू, देखो। अरे वाह, तो मजेदार है ना चिकू? हाँ? हाँ। कौन सा गाना गा रही है ये डक? इधर कौन सा गाना गा रही है? पैर ऐसे ये तो इंग्लिश में गाना गा रही है। लाली पैर ऐसे ला रही है, ऐसे ला रही है, ऐसे ला रही है। ले, इनको मारो, ले, इनको मार दे। देखो कामटर, कामटर, कामटर। दे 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 दे। लेफ्ट राइट। लो, काफी अच्छा ये डांस की ना। पसंद आया ना ये खिलौना? हाँ रखो। इधर है। अरे ये तो चिकी की आवाज आ रही है। बंद करो चिकी। अरे क्या हुआ चिकी? रुको, आते हैं। क्या हुआ? कोई प्रॉब्लम है? अरे रुको आते हैं। चिकू चलो जल्द अपनी गाड़ी से। चिकी की कोई मुसीबत आ पड़ी है। चलो चिकी के पास चलो। हाँ चिकू। अरे ये क्या? अरे ये तो ऊँट का गर्दन तोड़ दिया चिकी। इस हाथी ने तो ऊँट का गर्दन तोड़ दिया। अरे चिकी, अरे देखो। ओह माय गॉड। चिकू जल्दी से जाओ, बंदूक लेके आओ। चलो बंदूक लेने चलते हैं। जल्दी से इस हाथी को बंदूक से मारना पड़ेगा। चलो जल्दी से। चलो बंदूक लो अपनी। उस हाथी को सबक सिखाएंगे, मारेंगे उसको, बेहोश कर देंगे ना। चलो। चिकू हाथी को मारो, बेहोश कर दो। हाँ बेहोश कर दो। हो गया। अरे ये तो बहुत खतरनाक हाथी था। चलो इसको साइड करते हैं। हाँ अब इसको गर्दन जोड़ दो बेटा। इसको चला के देखो कैसे चल रहा है। हाँ अब ये सही हो गया है ना चिकू? क्लैपिंग। देखो ऊँट चलने लगा ना। हाँ, देखो कितना अच्छा से चलने लगा। इसकी तो जान बच गई चिकी, इसकी तो जान बच गई। चलो चिकू अब अपना बतख से खेलने चलते हैं। हाँ चलो अपना घर की ओर चलते हैं। अरे ये क्या? ये तो चिंटू है। ये तो खरगोश से खेल रहा है। खरगोश और मंकी से खेल रहा है। देखो
ये चिंटू है, खेल रहा है। देखो चलने लगा है ना। देखो चिंटू देख रहा है, चिंटू एंजॉय कर रहा है ना, बंदर और खरगोश का गेम खेल रहा है। देखो कितना प्यार से चल रहा है ये रैबिट। दोनों खेल रहे हैं ना। अरे ये रैबिट तो बंदर को गिरा दिया। सामने रखो बेटा, सामने रखो। हाँ हाँ चलने दो। चिंटू पीछे, चिंटू पीछे। चिंटू को क्यों गिरा दी? हाँ अपने पास रखो। अरे देखो कितना, अरे देखो अभी खेलने लगा अच्छा से। चीकू चलो अब बतख के पास चलते हैं हम लोग, बतख से खेलेंगे। देखो डक तो बहुत अच्छा डांस कर रही है। चिंटू भी देख रहा है ना। चिंटू खुश है, देखो तो चिंटू खुश है। तुम मेरी प्यार करो। कैसे बोलता है चिंटू? चिंटू कैसे बोलता है? चिकी खाना लेके आई हो? किसके लिए बेटा? और डक के लिए भी? हाँ खिला दो। हाँ देखो ये तो बहुत खुश हो गया। मम्मम पापा पापा। पानी पिला दो बेटा, पानी पिला दो चिंटू को। ये जूस लाई हूं मैं इसके लिए। लो तुम सब्जी खाओ। आज मैं वही मंगी दूध रंग खा लेना, क्यों बर्बाद कर ले। चलो ये चिंटू बहुत खुश है। और ये डांसिंग डक तो और भी अच्छी है ना। चिकी आपको भी पसंद आया ना डांसिंग डक? बहुत प्यार करती है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड प्लीज डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब।